बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम खालिद महमूद है और मैं स्टूडेंट्स आज आपको नेचर ऑफ रूट्स के बारे में बताना चाहता हूँ। नेचर ऑफ रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। देखिए, नेचर ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, नेचर ऑफ रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन से हमारी मुराद ये है कि जब हम ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो इस दौरान में हमें डिफरेंट टाइप के रूट्स मिलते हैं। कई रूट्स सेम होते हैं, कई रूट्स डिफरेंट होते हैं, कई रूट्स रैशनल फॉर्म में होते हैं, कई कॉम्प्लेक्स की फॉर्म में होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को हम आज डिस्कस करेंगे और इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम बगैर सॉल्व किए हुए क्वाड्रेटिक के रूट्स की नेचर बता देंगे कि इसके नेचर कैसे है। तो आपने हम रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को इंट्रोड्यूस कराएंगे, जो कि होती है ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0। और इसमें a पॉजिटिव होता है, यानी एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट। अब हम इसमें क्वाड्रेटिक फार्मूले की मदद से नेचर ऑफ रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को डिस्कस करेंगे। तो यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला, x इक्वल टू माइनस b प्लस माइनस b स्क्वायर माइनस 4ac डिवाइडेड बाय 2a। अब स्टूडेंट, इसमें एक ऐसा फैक्टर मौजूद है इस क्वाड्रेटिक फार्मूले में जिसकी वजह से रूट्स की जो नेचर है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स की नेचर चेंज आती है। और वो फैक्टर हमारे पास अंडर रेडिकल साइन में b स्क्वायर माइनस 4ac में नजर आ रहा है। तो ये जो b स्क्वायर माइनस 4ac ये कहलाएगा इसमें इज कॉल्ड discriminant। अब इसको हम यहाँ पे डिनोट करेंगे, डिनोटेड बाय d, यानी d इक्वल टू b स्क्वायर माइनस 4ac। अब स्टूडेंट, यहाँ पे ये जो डिस्क्रिमिनेंट वर्ड इस्तेमाल किया है, इसके मीनिंग को समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। डिस्क्रिमिनेंट के मतलब होते हैं फर्क करना, इम्तियाज करना, और इसी वजह से इसको d इक्वल टू b स्क्वायर माइनस 4ac से रिप्रेजेंट किया गया है। अब हम ये देखेंगे कि ये है, इसके से जरिए
हम किस तरह से रूट्स की नेचर को रिकग्नाइज करेंगे। तो इसमें कुछ कंडीशंस आपके सामने लिखी जा रही हैं जिससे हम इजीली जो है इसके नेचर ऑफ रूट्स के बारे में बता सकते हैं। तो कंडीशन आर फर्स्ट के इफ डी greater than 0, then roots are real and distinct, या unequal भी लिख सकते हैं, unequal। इसी तरह से दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि इफ डी greater than 0 and is a perfect square, so then roots are unequal, rational, otherwise irrational। तीसरी कंडीशन हमारे पास ये है कि इफ डी इक्वल टू 0, तो देन रूट्स आर इक्वल। तीसरा तो चौथी कंडीशन ये हो सकती है कि इफ डी इज नेगेटिव लेस देन 0, then roots are complex।